नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बेहद ही नई जानकारी। जी हाँ दोस्तों, आप इसके इस्तेमाल से अपने पुराने से पुराने खांसी और अस्थमा की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, ये एक आजमाया हुआ नुस्खा है जो कि आपके सर्दी खांसी को मात्र 3 से 4 दिन में ही हमेशा के लिए ख़त्म कर सकता है। दोस्तों, खांसियाँ दो प्रकार की होती हैं, एक बलगम वाली खांसी और एक सूखी खांसी। और दोस्तों, इस रेमेडी की मदद से आप अपने दोनों तरह की खांसियों को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। और इस मौसम में लोगों को खांसी होने की संभावनाएं ज़्यादा रहती है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो में बने रहें। और दोस्तों, आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आए हुए घंटी को दबा दें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप सभी को मिल जाया करेगी। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस रेमेडी को। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले एक क्लीन बाउल लेना है और दोस्तों इसके बाद आपको लेनी है शहद। जी हाँ दोस्तों, शहद आपके गले पर जाकर आपके गले के सूखापन को ख़त्म करेगा और एक परत बनाया रखेगा, जिससे कि आपकी श्वास नली सूखेगी नहीं। तो दोस्तों, आपको लगभग 1 चम्मच की मात्रा में शहद ले लेना है। और दोस्तों, इसके बाद इस रेमेडी में हम इस्तेमाल करेंगे छुहाड़े का। दोस्तों, छुहाड़ा के इस्तेमाल से आप अपने श्वास नली को साफ कर सकते हैं और इसके साथ साथ ही आपके फेफड़े को मजबूत करता है और इससे खांसी को जल्दी आराम मिलता है। तो दोस्तों, आपको इसमें 2 से 3 छुहाड़े को लेना है और इसे हाफ हाफ काट लेना है, जैसा कि मैंने पहले से इसे काट करके रखा हुआ है। और दोस्तों, इसे इसमें डाल देना है। और फ्रेंड्स, इस रेमेडी में हम आखिर में इस्तेमाल करेंगे आपके खांसी को ठीक करने का एक नायाब नुस्खा, एक अनमोल नुस्खा। दोस्तों, ये है हींग। दोस्तों, हींग में एंटीवायरल एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो कि आपकी खांसी को ठीक करता है। और दोस्तों, इससे आप अपने खांसी के संक्रमण से बच सकते हैं। तो दोस्तों, आपको इसमें थोड़ी सी मात्रा में हींग की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों, हींग एक ऐसी औषधि है जो कि आपके कई सारे रोगों को ठीक कर सकती है। तो दोस्तों, आपको इसमें लगभग इतनी मात्रा में हींग लेनी है। और दोस्तों, आप इसमें इस अच्छी तरह से मिला दें। दोस्तों, इस रेमेडी की खास बात यह है कि ये आपको रोज़ रोज़ बनानी नहीं पड़ेगी। दोस्तों, एक बार जब आप इसे बना देते हैं तो दोस्तों 15 दिनों तक इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आपको इसमें अच्छी तरह से मिलाकर और इसे 1 दिन के लिए ऐसा ही छोड़ देना है। और दोस्तों, 1 दिन के बाद आप इसे मॉर्निंग में ब्रश करने के बाद खाली पेट 4 से 5 छुहाड़े को खा जाएं। इसके नियमित 3 दिन के इस्तेमाल से आपकी खांसी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। और दोस्तों, ये बहुत ही सस्ता एक रेमेडी बन जाएगा आपकी खांसी को दूर करने के लिए। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों यारों में इस वीडियो को शेयर करें, ताकि वो भी इस रेमेडी का फ़ायदा ले सकें। थैंक यू फ्रेंड्स।